नमस्कार बंधुरा आमी अर्घ प्रत्येक शनिवारेर मतो आजो चले एलाम उलुबेरिया पाखिर हाटे। बंधुरा देखते पाच्छेन हाटे प्रचंड रकमेर भीड़ आछे। आमी एबारे पाखि बिक्रेतार काछे जाबो। आजके पाखिर की कालेक्शन आछे और तार की दाम जाच्छे आपनादेर संगे शेयर करब, ताई भिडियोटा पुरोटा देखबेन। एखाने प्रचुर परिमाणे कोकाटेलेर कालेक्शन रयेछे। कोकाटेलेर मध्ये आपनारा पेये जाबेन पैचलेस कोकाटेल पेये जाच्छेन, पेये जाबेन ब्लैक कोकाटेल और फन कोकाटेल और किछु रयेछे लुटिनो कोकाटेल। लुटिनोर पेयारटा आपनारा 1400 टाकाय पाबेन, पालटा पाबेन 1200 टाका, ब्लैकटा आपनारा पेये जाबेन 1000 टाका पार पेयार। एखाने प्रचुर परिमाणे बद्दिर कालेक्शन रयेछे। बद्दी पाखिगुलो आपनारा विभिन्न कालारेर पेये जाबेन। एगुलिर मध्ये आछे किछु सेमी एडाल और एडाल पेयार, सेगुली आपनारा 350 टाका पार पेयारे पेये जाबेन। आमी एबारे चले एलाम पाखि बिक्रेता हरेनदार काछे। एनार काछे प्रचुर परिमाणे सानकुनुरेर कालेक्शन रयेछे, जेगुलिर पेयार आपनारा डिएनए पेपारेर संगे पेये जाबेन 12,000 टाका पार पेयार। ताछाड़ा एनार काछे प्रचुर परिमाणे फिंच पाखिर कालेक्शन रयेछे। फिंच पाखिर मध्य आपनारा पेये जाबेन गोल्डियान फिंच, जेब्रा फिंच, बेंगली फिंच, स्टार फिंच। गोल्डियानेर मध्य येलो गोल्डियानटा पाबेन 1800 टाका पार पेयार, गोल्डियानटा पाबेन 1400 टाका पार पेयार। जेब्रा फिंचेर पेयारगुलो आपनारा 300 टाका पार पेयारे पेये जाबेन, बेंगलीटा पेये जाबेन 300 टाका पार पेयार। एनार काछे प्रचुर परिमाणे जाभार कालेक्शन रयेछे। जाभार मध्य आपनारा पेये जाच्छेन व्हाइट जाभा, सेटिर पेयार आपनारा पेये जाबेन 500 टाका पार पेयार। आमी एबारे चले एलाम पाखि बिक्रेता मिनू चाचार काछे। एनार काछे प्रचुर परिमाणे कनुर पाखिर कालेक्शन रयेछे। कनुर पाखिर मध्य आपनारा पेये जाच्छेन पाइनएप्पल कनुर, येलो साइड और ग्रीन चिक कनुर। पाइनएप्पल कनुर सबगुलो डिएनए करा रयेछे। पेयारटा 2000 टाका पार पेयारे पेये जाबेन। एनार काछे प्रचुर परिमाणे जेब्रा फिंचेरও कालेक्शन रयेछे। जेब्रा फिंचेर मध्य आपनारा व्हाइट पेये जाबेन, ब्लैक पेये जाबेन। एगुलिर पेयार आपनारा पेये जाच्छेन 300 टाका पार पेयार। एखाने प्रचुर परिमाणे पाइनएप्पल कनुर आछे, डिएनए करा रयेछे। पेयारगुलो आपनारा पेये जाबेन 2000 टाका पार पेयार। निते चाइले डेसक्रिपशने देওয়া सेलारेर नाम्बार देওয়া आछे, ओखान थेके आपनारा कन्टैक्ट करे नेबेन। एखाने किछु लाभबार्ड आछे। लाभबार्डेर मध्य आपनारा पेये जाबेन फिशार लाभबार्ड, पेयारटा आपनारा 800 टाका पार पेयारे पेये जाबेन। ताछाड़ा एखाने आछे किछु कोकाटेल। कोकाटेलेर मध्य आपनारा पेये जाबेन लुटिनो कोकाटेल और ब्लैक कोकाटेल। आमी एखन चले एलाम पाखि बिक्रेता प्रतापदार काछे। एनार काछे प्रचुर परिमाणे जाभार कालेक्शन रयेछे। जाभागुलो आपनारा पेये जाबेन 500 टाका पार पेयार। एखाने किछु कोकाटेल आछे। कोकाटेलगुलो आपनारा पेये जाबेन लुटिनो कोकाटेल 1400 टाका पार पेयार। प्रत्येकटा पेयार करा रयेछे, पेये जाबेन 1400 टाका पार पेयार। एखाने एक पेयार पैचलेस कोकाटेल आछे। पेयारटा आपनारा 3000 टाका पार पेयारे पेये जाबेन। एखाने एक पेयार सानकुनु रयेछे, डिएनए करा रयेछे। पेयारटा आपनारा पेये जाच्छेन 12,000 टाका पार पेयार। आमी एबारे चले एलाम पाखि बिक्रेता बुम्बादार काछे। एनार काछे प्रचुर परिमाणे जाभार कालेक्शन आछे। जाभार मध्य आपनारा पेये जाबेन व्हाइट जाभा और ब्लैक जाभा। व्हाइटेर पेयारटा पाबेन 500 टाका, ब्लैकटा आपनारा 400 टाका पार पेयारे पेये जाबेन। एगुली सबई सेमी एडाल और एडाल पेयार रयेछे। ताछाड़ा एनार काछे विभिन्न धरनेर कनुर पाखिगुली पेये जाबेन, प्रत्येकटा डिएनए करा रयेछे। पाइनएप्पल पाबेन, येलो साइड पेये जाबेन, ग्रीन चिक पेये जाबेन, प्रत्येकटा डिएनए करा रयेछे। पेयारगुलो आपनारा पेये जाच्छेन 2000 टाका पार पेयार थेके शुरू करे 4000 टाका पार पेयार अब्दि आपनारा कनुरगुलो पेये जाबेन।
নিতে চাইলে ডেসক্রিপশানে দেওয়া নাম্বার দেওয়া আছে, ওখান থেকে আপনারা কন্ট্যাক্ট করে নেবেন। এখানে কিছু কোকাটেল আছে, কোকাটেলের মধ্যে পেয়ে যাবেন ব্ল্যাক কোকাটেল ও পাল কোকাটেল। ব্ল্যাক কোকাটেলগুলো অ্যাডাল্ট পেয়ার রয়েছে, পেয়ারটা আপনারা 1000 টাকা পার পেয়ারে পেয়ে যাবেন। কিছু পাল কোকাটেলও রয়েছে। এখানে কিছু লাভ বার্ড আছে, লাভ বার্ডের মধ্যে আপনারা পেয়ে যাবেন ব্লু মাস্ক, ভায়োলেট মাস্ক ও কোবাল মাস্ক। এগুলি সবই সেমি অ্যাডাল্ট পেয়ার রয়েছে। এগুলির পেয়ার আপনারা পেয়ে যাবেন 1000 থেকে শুরু করে 1200 টাকার মধ্যে। সমস্ত ধরনের লাভ বার্ডগুলো আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন। এখানে প্রচুর পরিমাণে বদ্রির কালেকশন রয়েছে, বদ্রি পাখিগুলো বিভিন্ন কালারের পেয়ে যাবেন। এগুলি সবই সেমি অ্যাডাল্ট পেয়ার আছে, পেয়ারগুলো আপনারা 350 টাকা পার পেয়ারে পেয়ে যাবেন। বন্ধুরা, ভিডিওটা মনোযোগ সহকারে দেখার জন্য অর্ঘ্য বার্ড লাভারের পক্ষ থেকে আপনাদের জানাই অসংখ্য আন্তরিক ধন্যবাদ। যেসব বন্ধুরা চ্যানেলটি এখনও সাবস্ক্রাইব করেননি তাড়াতাড়ি চ্যানেলটি সাবস্ক্রাইব করে নেবেন, কেননা আমি পাখি রিলেটিভ নিত্য নতুন ভিডিও আপলোড করে থাকি।